الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وقال تعالى في القرآن الآخر إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة عشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف رواه الترمذي أو كما قال عليه الصلاة والسلام عزيزان ملت اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماہ رمضان میں تراویح جیسی عظیم عبادت کی سعادت نصیب فرمائی۔ تراویح کے اندر قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب اس دنیا کا نظام بنایا تو ساتھ میں کچھ قوانین بھی بنائے۔ بغیر قوانین کے نظام نہیں چلتا، بغیر قوانین کے نظام نہیں چلتا۔ اگر دنیا کو چلانا ہے تو اس کے ساتھ قانون کو بھی لگانا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو نازل اسی لیے کیا تاکہ امت کو سیدھے راستے پر چلنے کی رہنمائی ملتی رہے۔ ہم نماز میں دعا پڑھتے ہیں، طرح سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا راستہ دکھلائیے، صراط الذین انعمت علیہم، سیدھا راستہ وہ بھی جن کے اوپر آپ نے انعام کیا ہے، جن کے اوپر آپ کی رحمت ہے، ایسا راستہ ہمیں دکھائیے۔ ویسا راستہ مت دکھائیے جو یہود اور نصارہ کا تھا، یہ دونوں ایک دوسرے کے دشمن، اسلام کے دشمن۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم نازل فرمائے۔ آپ نے جیسے ابھی سورہ علق سنی، حافظ صاحب پڑھ رہے تھے، اقرأ بسم ربک الذی خلق، یہ پہلی آیت ہے، قرآن کریم کی پہلی آیت ہے، اس سے پہلے کوئی آیت نازل نہیں ہوئی۔ سب سے پہلی آیت اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام جب غار حرا میں جاتے تھے، عبادت کرتے تھے، یکایک حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام آتے ہیں اور آ کر ان کو ان کے سامنے آتے ہیں، انہوں نے پہلی مرتبہ دیکھا تھا آپ علیہ السلام نے، اور فرمایا اقرأ، اے نبی آپ پڑھیے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جواب دیا ما انا بقاری، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ پھر کہا کہ اقرأ پڑھیے، ما انا بقاری، پڑھنا نہیں جانتا۔ پھر انہوں نے اپنے سینے سے ان کو چمٹا لیا اور یہ آیت نازل ہوئی اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ پانچ آیت۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو شدت سے سردی لگنے لگی، وحی کی شدت ایسی تھی کہ آپ کو ٹھنڈی کے زمانے میں پسینے ہوتے تھے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام اپنے گھر گئے، صحیح بخاری کی تیسری حدیث ہے، اپنے گھر جاتے ہیں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں زملونی زملونی، مجھے چادر اڑاؤ، مجھے چادر اڑاؤ، مجھے سردی لگ رہی ہے، مجھے چادر اڑاؤ۔ وحی کی شدت ایسی تھی۔ تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر سب سے پہلی آیت نازل ہوئی اقرأ، آپ پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے۔ قرآن کریم کو نازل کرنے کا مقصد یہ ہے
जैसे कि अल्लाह ने पारा नंबर 2 के अंदर फरमाया, शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फीहिल कुरान हुदल लिन्नास, के रमजान के महीने में कुरान करीम का नुज़ूल हुआ। क्यों नुज़ूल हुआ? हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान, लोगों को हिदायत देने के लिए नाजिल हुआ और हक और बातिल में फर्क करने के लिए नाजिल हुआ। इंसान को ये पता चल जाए कि भाई इंसान की जो कमाई है ये हलाल है या हराम है, ये कुरान फैसला करेगा इसकी कमाई हलाल है या हराम है। अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलुर रिबा, कि सूद मत खाओ। और रिस्क हलाल कमाने की कुरान करीम तरगीब देता है कि तुम रिस्क हलाल कमाओ। और अगर इंसान जिना करता है तो कुरान करीम कहता है वला तकरबु जिना, तुम जिना मत करो। तो कुरान करीम दूसरी तरफ रहनुमाई करता है फन की हो मातबलकुम मिनन निसा, तुम अपनी पसंद की औरतों से निकाह करो। ये हक और बातिल में फ़र्क है। कुरान करीम जिस ज़माने में नाजिल होता था उस ज़माने में कुफ्फार कुरैश बड़े बड़े जो सरदार हुआ करते थे, अबू लहब, अबू जहल, उतबा इब्न अबी रबिया, वलीद बिन मुगैरा, ये सारों की साजिश ये थी कि इस्लाम को किसी भी तरह मिटाया जाए, इस्लाम को फैलने ना दिया जाए, इस्लाम की तबलीग ना हो, दीन का काम ना हो, इनका यही मंशा था। तो अबू जहल ने यह गुमान किया कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम खाना काबा में नमाज पढ़ रहे हैं, अच्छा मौका है कि मैं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर हमला करूं, सही मौका ये। उसने हमला करने का इरादा किया और पत्थर उठाकर आपकी तरफ फेंकने का इरादा किया। तो जब वो फेंकने लगा पत्थर तो वो ये देखता है कि उसके सामने एक ऊंट आ रहा है, ऊंट, और ऊंट उसके ऊपर हमला आवर हो रहा है। वो डर के मारे पीछे हटा और अपने कौम के पास आया, आकर कहने लगा कि जब भी मैं मोहम्मद की तरफ पत्थर लेकर मारने का इरादा करता हूँ एक ऊंट मेरी तरफ आगे बढ़ता है और मुझे हमला करने की कोशिश करता है। कौम ने देखा कि ये तदबीर काम नहीं कर रही, तो कौम ने अपने बड़े सरदार को बुलाया उतबा इब्ने रबिया और उसको भेजा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ पैगाम लेकर। उतबा इब्ने रबिया आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया, कहा भतीजे अगर आपका मंशा ये है कि आपको मालदारी हासिल हो जाए, आप हमारे बुतों को बुरा भला कहते हैं, हमारी कौम को बुरा भला कहते हैं, बुत परस्ती को बुरा भला कहते हैं, अगर आप ये चाहते हैं कि आप कौम में सबसे बड़े मालदार बन जाए तो हम आपको इतना माल जमा करके दे देंगे कि आप सबसे ज़्यादा रईस शुमार किए जाएंगे। आप हमारे खिलाफ हमारे बुतों के खिलाफ बोलना बंद करें। फिर दूसरी मर्तबा कहा अगर आपकी ख्वाहिश ये है कि आप हमारे सरदार बन जाए, आप हमारे बड़े बन जाए, तो हम आपको अपना बड़ा अपना सरदार बनाने के लिए तैयार है, लिहाजा आप हमारे बुतों को और हमारी कौम को बुरा भला कहना छोड़ दीजिए। फिर तीसरी मर्तबा कहा कि अगर आपकी ये ख्वाहिश है कि आपकी शादी एक हसीन व जमील औरत से हो जाए, मक्का की हसीन व जमील और खूबसूरत औरत से आपकी शादी हो जाए, तो हम भी तैयार है कि आपकी शादी उस औरत से करा कर रहेंगे, लिहाजा आप हमारे बुतों को बुरा भला कहना छोड़ दीजिए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया, सिर्फ कुरान करीम की आयत उसके सामने पढ़ दी, कुरान करीम की आयत उसके सामने तिलावत की। कुरान करीम की आयत सुनने के बाद वो अपनी कौम में हक्का बक्का होकर गया और हैरान और परेशान था, अपनी कौम से कहता है कि मैंने जिस मोहम्मद का कलाम सुना है, जिस रब का कलाम सुना है, वो कलाम कोई मजनून का कलाम नहीं है, वो कलाम कोई दीवाने का कलाम नहीं है, ना वो कोई शेर है, ना कोई शायरी है, ना कोई जादू है, वो हकीकत में कलाम है, वो हकीकत में कलाम है, लिहाजा तुम उसको तकलीफ देने से बाज आ जाओ। कुरान करीम का ये मौजीज़ा है कि कुरान ने उस कट्टर काफिर के ऊपर भी असर किया है अपना। उसने अपनी कौम को समझाया कि अब तुम उनको तकलीफ देना बंद कर दो, लेकिन ये लोग बाज नहीं आए। बाज आते किस तरह?
अल्लाह ने इनके हिदायत मुकद्दर में हिदायत नहीं रखी। इनका ये मंशा था, ये रोज़ चैलेंज किया करते थे कि हम तो कुरान करीम हम भी बना सकते हैं, हमारे दरमियान भी बड़े बड़े तकल्लुम करने वाले लोग मौजूद हैं, बड़े बड़े फसीह आरीज लोग मौजूद हैं। कुरान करीम ने इनका रद्द किया और कहा वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिह। अगर तुम शक में पड़े हुए हो कि हमने जो कुरान नाजिल किया ये दीवानों का कलाम है, ये मजनून का कलाम है, ये शायरी है, ये शेर है, अगर तुम ये शक करते हो, अगर तुम्हारे अंदर इतनी ताकत है, एक सूरत तुम लेकर आओ कुरान करीम की तरह, एक सूरत तुम लेकर आओ बनाकर, अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। कुरान करीम ने साफ तौर पर कह दिया फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, ये अगर लाना चाहे भी तो नहीं ला सकते, लाना चाहे भी तो नहीं ला सकते, कि कुरान करीम आप अलैहिस्सलाम को मौजिज़ा के तौर पर दिया गया, ये आप अलैहिस्सलाम के लिए सबसे बड़ा मौजिज़ा है। हदीस पाक मैंने आपके सामने पढ़ी है, सही बुखारी की हदीस है, हदीस पाक है खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान वअल्लमा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस को अपनी सुनन में रिवायत करते हैं और कहते हैं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि दुनिया का सबसे बेहतरीन आदमी वो है जो कुरान करीम खुद सीखे और दूसरा को सिखाए, खुद भी सीख रहा है दूसरों को भी सिखा रहा है, इससे बेहतर आदमी दुनिया में नहीं है, सबसे बेहतर आदमी ये है। अब सुनन तिर्मिज़ी की रिवायत है मन करा हरफम मिन किताबिल्लाही फलहू हसना, कुरान करीम में से जो एक हर्फ पढ़ेगा उसके लिए एक नेकी है, वल हसनतु बिअश्री अम्थालिहा और एक नेकी दस के बराबर है, गोया एक हर्फ पढ़ने में दस नेकी मिल रही है। अलिफ लाम मीम आपने अभी सुना, तो अलिफ लाम मीम में कितने हरूफ है, तीन हरूफ है, बल्कि अलीफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है, तो एक हर्फ पे दस नेकी, तीन हर्फ पे तीस नेकी। रमज़ान में भाव बढ़ जाता है, रमज़ान में कीमत बढ़ जाती है, तो तीस के बजाय साठ नेकी, पढ़ने वाले को साठ नेकी, सुनने वाले को साठ नेकी। अलीफ लाम मीम पढ़ने और सुनने में वक्त कितना लगता है, तीन सेकंड भी नहीं लगते पढ़ने में। तो कुरान करीम कितना बड़ा मौजिज़ा है हमारे दरमियान कि हम अगर थोड़ा सा सुन लेते हैं तो हमें अल्लाह तबारक व तआला इतनी इतनी नेकियों से नवाजता है। और माशाल्लाह आप लोगों ने कुरान करीम का पूरा एक दौर सुन लिया, आप अंदाज़ा लगाए अरबों खरबों में आपकी नेकी उससे भी आगे बढ़ रही है। कुरान पाक की दूसरी आयत इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने कुरान को नाजिल किया इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी हमारी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं रहती दुनिया तक के लिए अगर कोई इसमें चेंजिंग करना चाहे, कोई इसमें बदलना चाहे, रद्दो बदल करना चाहे, नहीं कर सकता। आपने अभी हाल ही में देखा एक मलऊन शख्स ने कुरान करीम से 26 आयतों को निकालने की कोशिश की है, क्या वो आयतें निकल गई, निकल गई, नहीं निकली, नहीं निकली। उसने एड़ी चोटी का जोर लगाया जिहाद की आयतों को कुरान से निकालो, 24 आयतों को निकालो, 26 आयतों को निकालो, सुप्रीम कोर्ट में गया, यहाँ गया, वहाँ गया, बिल आखिर कुछ नहीं हुआ। उसका अंजाम ये हुआ कि आज वो इस्लाम से मुर्तद हो गया। कुरान का मौजिज़ा है ये, कुरान के खिलाफ अगर कोई उठेगा अल्लाह ताला उसका रुख मोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि इसकी जिम्मेदारी पीएम ने नहीं ली है, कुरान की जिम्मेदारी किसी सीएम ने नहीं ली। क्यों? क्योंकि इसकी जिम्मेदारी खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ली है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने अगर नाजिल किया है तो इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी हमारी है। ये तो आजकल के लोग हैं, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में
कितने बड़े बड़े लोग थे जिन्होंने कुरान करीम को बदलना चाहा, जिन्होंने ये कहा आप अलैहिस्सलाम से ये शर्त लगी कि हम एक साल आपके रब की इबादत करेंगे, आप एक साल हमारे बुतों की इबादत करेंगे। अगर इस शर्त पर आप राजी हैं तो हम आपके खुदा की इबादत करने के लिए तैयार हैं। कुरान करीम ने आयत नाजिल की, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ, आप काफिरों से कह दीजिए لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ, मैं तुम्हारे माबूद की इबादत नहीं करता, वला अंतुम आबिदून मा आबुद, ना तुम मेरे माबूद की इबादत करते हो, वला अना आबिदुम मा आबदतुम, वला अंतुम आबिदून मा आबुद, ना मैं करूंगा ना तुमको इस शर्त पर करने दूंगा। लकुम दीनुकुम वलिया दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए हमारा दीन मुबारक। क्यों आप अलैहिस्सलाम ने क्यों मना किया? आपके जहन में सवाल होगा कि अच्छी बात है, एक साल वो अल्लाह की इबादत करेंगे, करने देते हैं, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने ये शर्त लगाई कि एक साल तक अगर हम अल्लाह की इबादत करेंगे तो एक साल तक आपको भी हमारे माबूद को पूजना होगा, इसलिए शर्त कैंसल, मंजूर नहीं। आप अलैहिस्सलाम ने कुरान करीम की आयत उनके सामने पढ़ दी और उनको करारा जवाब दे दिया। उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला का हसब नसब पूछा कि अल्लाह ताला के है कहाँ पर, अल्लाह ताला को नाउज़ुबिल्लाह किसने पैदा किया, अल्लाह ताला के माँ बाप कौन है, उनकी औलाद कितनी है, कितने भाई बहन है। वो कुरान करीम ने फौरन आयत नाजिल हुई कुल हुवल्लाहु अहद, इसका शान नुज़ूल है क्या, ए नबी आप कह दीजिए अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना उसने जना है किसी को, ना वो किसी से खुद जना है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसके बराबर कोई शरीक नहीं है। यह कुरान करीम का करारा जवाब है। कुफ्फार कुरैश का मुंह बंद करने के लिए कुरान करीम ने कई जगहों पर कि इन्होंने नबी को किस तरह परेशान किया है, जिन दुनिया में जितने भी नबी आए हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप अलैहिस्सलाम तक जितने नबी आए हैं, कोई भी नबी दुनिया के अंदर चैन और सुकून की जिंदगी गुजार कर नहीं गया। तमाम अंबिया ने दीन की मेहनत की है और अपने कौम की बातें सुनी है। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम नबी हैं, इनको कौम ने धमकी दी, قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا। कौम कहती है, कौम के बड़े बड़े वजीर, बड़े बड़े लीडर, उन्होंने कहा कि ए शुएब, अगर आप यूं ही इस्लाम की दावत देते रहे, यूं ही इस्लाम की बातें सुनाते रहे, तो यकीनन हम आपको अपनी सरजमीन से निकाल देंगे। ललो खरीजन न गया शुएब, सिर्फ आपको नहीं, आपकी बातें जो भी मानेगा उनको हम अपनी जमीन से निकाल देंगे। या तो आप ये करें औलताउदुन फी मिल्लतिना, या आप ये करें कि हमारी मिल्लत को इख्तियार करें, हमारा मज़हब इख्तियार करें। अगर आपको हमारे मुल्क में रहना है, आप हमारा मज़हब इख्तियार कीजिए, वरना हमारे मुल्क से हम आपको निकाल बाहर करेंगे। अल्लाह ताला ने पारा नंबर 13 के अंदर इसका जवाब दिया है। आयत है وقال الذين كفروا لرسلهم, ये बातें सिर्फ इन्होंने हजरत शुएब से नहीं कही, ये बातें उन्होंने हर रसूल से कही है। لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا فاوحى اليهم ربهم لنهلكن الظالمين, अल्लाह की तरफ से धमकी आ गई, हमने वही की इन नबियों की तरफ, आप कह दीजिए لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ, हम जरूर भी जरूर इन जालिमीन को हलाक करके रहेंगे। इनकी जुर्रत क्या है कि आपको अपने मुल्क से निकालें।
इनकी हैसियत क्या है? وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ, अल्लाह ताला कहता है इनको बताइए हम इस जमीन में उन्हीं को ठिकाना देंगे. ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ, जो मेरे सामने खड़ा होने से डरेगा और मेरी वाइदों से डरेगा, यानी जो पक्का मोमिन होगा, पक्का मुसलमान होगा, हम उसी को इस सरजमीन में ठिकाना देंगे, उसके अलावा बकियों को हलाक कर देंगे. ये क्या हलाक करेंगे, इनकी क्या हैसियत है? अगर हम इस किताब को नहीं पढ़ सकते तो कम से कम इस किताब को जरूर सुनेंगे, किसी से जरूर ना जरूर सुनेंगे. आप अलैहिस्सलाम को किसी से कुरान करीम सुनना बहुत ज़्यादा पसंद था. हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु को आपने हुक्म दिया कि आप मुझे कुरान पाक सुनाइए. अल्लाह ताला कहते हैं कि उबै को कहो कहो कुरान करीम आपको सुनाए. जब हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ने सुना कि अल्लाह ने मेरा नाम लेकर मुझे कहा कि मैं कुरान करीम आप अलैहिस्सलाम को सुनाऊँ, वो यकायक रो पड़े, उनके आंखों से आंसू जारी हो गए कि इतना बड़ा मकाम अल्लाह ने दिया कि मैं खुद सुनाऊं और आप अलैहिस्सलाम हमारे सामने बैठकर कुरान करीम की तिलावत समाअत फरमाएं. अगर हम कुरान करीम पढ़ते हैं या अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनाते हैं तो हाफिज कुरान के बारे में अल्लाह ताला ने अपने नबी के जरिए से हम तक ये पैगाम पहुंचाया है कि कयामत के दिन उनके वालिदैन को ताज पहनाया जाएगा और हाफिज कुरान का ये मकाम होगा. अल्लाह ताला उनसे कयामत के दिन कहेंगे इरतकी इकरा वरतकी वरतिल कमा कुंता तुरतिलु फिद दुनिया, के हाफिज कुरान तो कुरान करीम पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियों पे चढ़ता जा, तेरी आखिरी मंजिल वहाँ होगी जहाँ तेरी आखिरी आयत ख़त्म होगी. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ता है एक सीढ़ी पार करेगा, अर्रहमान अर्रहीम पढ़ेगा दूसरी सीढ़ी पे पैर रखेगा. इसी तरह कुरान करीम वो मुकम्मल करेगा जिस तरह दुनिया में पढ़ता था. मिनल जिन्नति वन्नास, कुरान करीम की आखिरी आयत पढ़ेगा जन्नत में कदम रख देगा. अल्लाहु अकबर, ये हाफिज़ कुरान का मकाम है. अगर हम अपने बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाते हैं तो हमने अपने लिए आखिरत का ज़खीरा जमा कर लिया, आखिरत का ज़खीरा जमा किया. और कुरान करीम का जो नुज़ूल हुआ है ये माह रमज़ान, कुरान करीम के आपने अभी आयत सुनेंगे इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि हमने इस कुरान को नाजिल किया इस रात में. कौन सी रात में? रमज़ान की रात में, लैलतुल क़द्र में नाजिल किया. अब लैलतुल क़द्र कब है? आखिरी अशरे में. लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि ये लैलतुल क़द्र जो है हज़ार महीनों से बेहतर है. इस रात कुरान करीम का नुज़ूल हुआ. अल्लाह ताला ने हमें बेहतरीन मौका दिया है, हम इस मौके को हाथ से जाने नहीं दें और कुरान करीम की खूब तिलावत करें, रमज़ान का खूब फ़ायदा उठाएं. आपने कुरान करीम का दौर मुकम्मल किया है, तरावी अभी ख़त्म नहीं हुई है, तरावी आखिरी दिन तक है, चांद रात तक है तरावी, उससे पहले आपको ख़त्म कर देना है. जिस दिन चांद नज़र आ जाए उसके बाद तरावी नहीं है, उससे पहले पहले आपको तरावी मुकम्मल जारी रखना है. अल्लाह ताला हम सब को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए. वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन.